गुड मॉर्निंग टू एवरीबॉडी। टुडे विल वी स्टार्ट द न्यू पेपर दैट इज द माइक्रोवेव। व्हाट मीन्स ऑफ द माइक्रोवेव, व्हाई वी आर डिस्कसिंग दिस वन, व्हाट इज द इंटरेस्ट इन दिस पर्टिकुलर फील्ड। इज पर वी हैव गिवन दिस फिगर, स्टार्टिंग फिगर दैट वी हैव राइट satellite transmission process means this is very important. That is a one side on the left hand side there is uplink station and on the right hand side there is downlink station. There is the satellite on the top of this one, that is transporter is also there, but it's a that receive a signal from the uplink station by using this antenna, and it amplify, change its frequency and then transmit to the dish downlink station. That is the satellite transmission. So using this one we can consider that this is a very important concept for us. Now the first question is that what is the microwave? What is microwave? Firstly, we think that micro means 10 to power minus 6 because we are mathematician. But we think this is not correct. Here, micro means small. हमने second year में पढ़ा आपने micro macro states. Micro that is the स्थूल, micro means सूक्ष्म. So यहाँ जो meaning ले रहे हैं micro का, that is the small. What is small? That is consider microwave means small wave, or we can say this is used for the small or the short wavelength. So finally we can consider that microwave is the wave which have the short wavelength. So now it is clear that don't say micro means 10 to power minus 6 wavelength, and that is we always say that is equal to a short wavelength wave. Now next, what is the microwave? What is the wavelength of it? We say it is short wavelength. What is the value of that? So we have to calculate. As per we know that the spectrum that is called optical spectrum, and where the different frequencies and the wavelength are arranged in the different order. It may be in ascending order or it may be in descending order. So the microwave is where? What is the position of the microwave in that particular spectrum? So let us see where is it. So microwave is an electromagnetic wave having very short wavelength in between 100 centimeter to the 1 millimeter or mostly frequency we formula mein calculate kare. So this is nearly equal to the 300 megahertz to 300 gigahertz. Aur yadi hum isko keval hum gigahertz mein baat karna chahe, so ye 1 gigahertz to 300 gigahertz mein kaam aata hai. There is no such boundary. Kahin jagah aapko ye mila likhega 300 megahertz aayega, kahin 1 gigahertz aayega. So not make a confusions. 300 megahertz means nearly equal to that is 1 gigahertz. So that is not confused. This is equal to this one because there is no sharp boundary between the minimum to maximum where it will be start with it will be the close ending of this one. So finally we can consider that the mega microwave is used a electromagnetic wave or either in the radio spectrum. It is in between 1 gigahertz to 300 gigahertz, and to calculate the wavelength related to this one we can use lambda equal to c by f. V equal to lambda mostly we are using. So lambda jadi hum calculate kare, c velocity of light 3 into 10 to power 8 divided by 1 gigahertz. Gigahertz means 10 to power 9.
सो लेमडा इक्वल टू सी बाई एफ 3 × 10⁸ डिवाइडेड बाई 1 × 10⁹ एंड दैट इज गिव्स द रिजल्ट 0.3 मीटर और द 30 सेंटीमीटर. सो वी से 1 GHz इक्वल टू 30 सेंटीमीटर वेवलेंथ एंड 300 GHz दैट गिव्स द वेवलेंथ इक्वल टू 1 मिलीमीटर. सो दिस इज वेरी स्मॉल वेवलेंथ, दैट्स वाई दीज आर कॉल्ड माइक्रोवेव. नाउ वी कैन कंसिडर द इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम. लंबा चौड़ा होता है, कई सारी वेवलेंथ्स को हम अरेंज करते हैं. सो जो हमारे काम की चीज़ है जिसको हम डिस्कस करते हैं मोस्टली, देखिए वो है रेडियो स्पेक्ट्रम. रेडियो स्पेक्ट्रम में हम फ्रिक्वेंसी दिन के देखते हैं कहाँ से कहाँ तक हो सकती है. सो दैट इज़ इन बिटवीन द DC टू 300 GHz. इसकी जो वेवलेंथ आती है वो मैक्सिमम, दैट इज़ DC की जो वेवलेंथ कह सकते हैं, दैट इज़ द वट इज़ वेवलेंथ ऑफ द DC, हाउ यू कैन थिंक इट इज नॉट ऑसिलेटिंग. एंड वट इज़ द मिनिमम वेवलेंथ ऑफ आवर दिस रेडियो, दैट इज़ द 0.1. एंड द रेंज इज दिस वन, VLF वेरी लो फ्रिक्वेंसी, LF लो फ्रिक्वेंसी, MF मिड फ्रिक्वेंसी, HF हाई फ्रिक्वेंसी, VHF वेरी शॉर्ट फ्रिक्वेंसी, UHF वेरी अल्ट्रा हाई फ्रिक्वेंसी, SHF, दे आर द डिफरेंट रेंज ऑफ दिस वन. सो आउट ऑफ दिस वी कैन चूज आवर रिक्वायरमेंट एंड दैट इज माइक्रोवेव. 300 MHz टू 300 GHz, दैट इज 1 मीटर टू 1 मिलीमीटर. यह रेंज कंफ्यूज नहीं होने का इसमें, कि जो वेवलेंथ है कहीं हम 1 मीटर ले रहे हैं, कहीं हम 30 सेंटीमीटर ले रहे हैं, दैट इज दस वी आर कंसिडरिंग द ऑर्डर ऑफ दिस वन, देर इज नो शार्प बाउंड्री. एंड बाकी बची हुई जो हम ऑप्टिकल स्पेक्ट्रम जिसको हम डिस्कस करते आए हैं, जो ऑप्टिक्स में पढ़ते हैं, IR, इंफ्रारेड, विजिबल, UV, अल्ट्रावायलेट, एक्सरेज, गामा रेज, कॉस्मिक रेज, अलग अलग फ्रिक्वेंसी, अलग अलग रेंज, इनकी किस किस में काम आते हैं, इसे विभिन्न और काम में लेते हैं अपन. वो विजिबल स्पेक्ट्रम में आता है UV, जिनकी वेवलेंथ वायलेट से कम हो. IR, जिनकी वेवलेंथ रेड से ज़्यादा हो. IR इंफ्रारेड अवरक्त. और UV पराबैंगनी, जिनकी वेवलेंथ बैंगनी से कम हो. सो इस तरह से हम इसको याद किया जा सकता है. नाउ द माइक्रोवेव हैव ए वाइड रेंज इज यूज्ड इन द वेरियस एप्लीकेशन. नाउ दिस इज डिस्कस एज द बेसिक ऑफ दिस वन. नाउ वट इज द एप्लीकेशन ऑफ इट, वाइड रेंज ऑफ इट, वट आर द एप्लीकेशन ऑफ इट. देखिए कौन कौन सी फ्रिक्वेंसीज किस किस उपयोग में आती है. तो फ्रिक्वेंसी बैंड की यदि हम बात करें, 0.3 to 3 GHz की यदि बात करते हैं, तो वेवलेंथ आ जाएगी इसकी 1 to 0.1 mm. और यदि इसका नाम कहें इस बैंड का, तो वो कहलाता है UHF, अल्ट्रा हाई फ्रिक्वेंसी, दैट इज यूज्ड इन द TV, रडार, माइक्रोवेव, पॉइंट टू पॉइंट कम्युनिकेशंस, टेलीमेट्री, मेडिसन्स, फूड इंडस्ट्री, माइक्रोवेव ओवन्स, मोस्टली दैट इज कंसिडर्ड इन दिस पर्टिकुलर रेंज. अगला 3 to 30 GHz वेवलेंथ यदि कैलकुलेट करते हैं इसकी, तो 10 से 1 सेंटीमीटर हो सकती है. SHF सुपर शॉर्ट वेव्स, दैट इज यूज इन द एयर एंड द शिप, दैट इज बॉर्न, रडार, नेविगेशन, सेटेलाइट कम्युनिकेशन, इसमें सब में काम आता है ये SHF सुपर शॉर्ट वेव. एंड देन लास्ट 30 to 300 GHz 10 to 1 mm, दैट इज EHF एक्स्ट्रा शॉर्ट वेव, दैट आर यूज इन द रेडियो एस्ट्रोनॉमी, रेडियो मेथोडोलॉजी, स्पेस रिसर्च, न्यूक्लियर फिजिक्स, रेडियो स्पेक्ट्रोस्कोपी. सो हम 3 बैंड मोस्टली यूज करेंगे इसमें, पहला UHF, दूसरा SHF, तीसरा EHF. इन द डिफरेंट फ्रिक्वेंसी रेंज में ये काम में आते हैं. नाउ करेक्टरिस्टिक फीचर ऑफ द माइक्रोवेव क्या है इनका, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से. यदि बात करें कि इसके महत्वपूर्ण फीचर्स क्या है,
इसके अभिलाक्षणिक क्या है माइक्रोवेव के, जिसे हमने पढ़ के आए हैं. द मेन करेक्टरिस्टिक फीचर ऑफ द माइक्रोवेव इज द स्मॉल साइज ऑफ द वेवलेंथ एंड द लार्ज बैंड विथ. इनकी जो बैंड विथ है वो बहुत ज़्यादा चौड़ी है, मीन्स इसकी रेंज बहुत बड़ी है, और इसकी जो वेवलेंथ है वो छोटी है. ये इसका एक महत्वपूर्ण गुण होने के कारण इसको कई सारी जगह हम काम में लेते हैं. सिंस द वेवलेंथ ऑफ द माइक्रोवेव इज वेरी स्मॉल, सो द फेज चेंजेस रैपिडली विद द डिस्टेंस. क्योंकि इनकी तरंग दैर्ध्य बहुत कम होती है, इसलिए जो फेज चेंज होता है डिस्टेंस के साथ में वो बहुत जल्दी जल्दी चेंज होता है. विच रिजल्ट्स द स्टैंडिंग वेव आर प्रोड्यूस. क्योंकि बहुत जल्दी फेज चेंज होगा तो इसके अंदर जो है वो स्टैंडिंग वेव, जिनको हम प्रतिगामी तरंग कहते हैं, वो भी डेवलप हो जाती है. मीन्स यहाँ पे जो टेक्निक्स काम में लेंगे वो दैट इज रिलेटेड विद द स्टैंडिंग वेव. द टेक्निक्स ऑफ द सर्किट एनालिसिस एंड द डिजाइन ऑफ द मेजरमेंट पावर जनरेशन एंड एप्लीकेशंस ऑफ दिस फ्रिक्वेंसीज आर डिफरेंट देन द लो फ्रिक्वेंसी, जिनको हम पढ़ के आए हैं KCL, KVL एंड द ओम्स लॉ. KCL किरचॉफ करंट लॉ, KVL किरचॉफ वोल्टेज लॉ. ये क्यों करते हैं इसमें? इसका लॉजिक ये है कि इनकी जो वेवलेंथ है वो बहुत छोटी है, और जो फेस है वो बहुत जल्दी चेंज हो जाता है. इसलिए जो टेक्निक्स हम अधिकतर पढ़ते हैं, जो सेकेंडरी इलेक्ट्रॉनिक्स में पढ़ के आए हैं, उस माइक्रो इलेक्ट्रॉनिक्स में उनको हम थोड़ा चेंज करेंगे. वहाँ जो नॉर्मल फॉर्मूले हम काम लेते थे, किरचॉफ्स लॉ और ये ओम्स लॉ वगैरह, वो थोड़े चेंज हो जाएंगे. इस तरह से इनकी जो डिजाइन होगी उपकरणों की, वो भी इस तरह से चेंज करनी पड़ेगी अकॉर्डिंग द सिचुएशंस. सो इट नीड्स द मॉडिफिकेशन इन दीज सर्किट डिजाइंस. सो वी नीड द टेक्निक्स सेविंग द इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक फील्ड एसोसिएट विद इट. इसलिए हमें, क्योंकि बहुत कम दूरी पे इनका फेस चेंज जाता है, इसलिए वो जो पुराने नियम थे उनको हम छोड़ के नए जो नियम काम में लेंगे वो इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक फील्ड एसोसिएट विद इट. कि इस तरंग के साथ में इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा, मैग्नेटिक फील्ड आएगा, उसमें उस सिस्टम में जहाँ पे ये कम्युनिकेट करता है, जहाँ प्रोडक्ट होता है, वहाँ पे किस तरह से चेंज होता है वो डिस्कस करेंगे लेटर ऑन. नेक्स्ट, फेज डिफरेंस कॉज्ड बाय द इंटरकनेक्शन बिटवीन वेरियस कंपोनेंट्स और द डिफरेंट पार्ट ऑफ द सिग्नल कंपोनेंट आर द नेक लेवल. ये बहुत इम्पोर्टेंट है. ये कहता है कि जो फेस बदलता है, मतलब ये है कि कला जो चेंज होती है, जिसको हम कह सकते हैं एक जगह से दूसरी जगह, तो एक ही बहुत सारे कंपोनेंट्स को यदि हम जोड़ते हैं, या एक ही कंपोनेंट लंबा है उसके अलग अलग जगह हम यदि बात करते हैं, तो वहाँ पे जो फेस फ्लक्चुएशन है उसको हम निगलेक्ट नहीं कर सकते, क्योंकि वो चेंज होता है बहुत जल्दी जल्दी, इसका फेस चेंज होता है. इसलिए हम कह सकते हैं कि जो प्योर ट्यूब है इसमें हर जगह, जैसे मान लो हम 4 सेंटीमीटर की ट्यूब लेते हैं, तो कहते हैं कि उसमें हर सेंटीमीटर पर आपको अलग अलग फेस की कैलकुलेशन करनी होगी. दिस इज द इम्पोर्टेंट. नाउ द एडवांटेज ऑफ द माइक्रोवेव, बहुत सारे एडवांटेज. अधिकतर कुछ स्टूडेंट्स जिनको SSE नहीं मिलती, वो सोचते हैं कि हमें माइक्रोवेव मिला है, बड़ा गड़बड़ मामला है. परंतु यदि हम इसको पढ़ते हैं माइक्रोवेव के बारे में, तो हम देखें ये बहुत महत्वपूर्ण है. इट्स वेरी इम्पोर्टेंट. जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स, हम एक अंदर हम बैठ के एक लैब में बैठ के, इंडोर लैब कह सकते हैं आप, इंडोर एप्लीकेशंस है, उसी तरह से माइक्रोवेव का आउटडोर एप्लीकेशंस बहुत ज़्यादा है. आपकी जेब में जो मोबाइल है, जो आजकल असेंशियल पार्ट हो गया, वो सब माइक्रोवेव की देन है. हम जो इतना सारा कम्युनिकेशंस करते हैं, इतना सारा डिफेंस हमारा सिस्टम काम करता है, वो सब माइक्रोवेव पे हैं. आपने 26 जनवरी पे जो परेड होती है देखी होगी, जो गाड़ियों के ऊपर एक घूमता रहता है रडार बड़ा सा, या एयरपोर्ट पे आप कभी गए हैं तो वहाँ देखें कि जो एक रडार घूमता रहता है, बहुत गोल गोल चीज़ है जो यू शेप में थोड़ी सी ब्रॉडेड होती है, वो घूमती रहती है, दैट इज द रडार. वो चौकसी करते रहते हैं. क्या चौकसी करते हैं? कि वहाँ उसके जो रेंज में है, यदि कोई दूसरा ऑब्स्टेकल आता है, कोई ऑब्जेक्ट आता है, तो उसको डिटेक्ट करते हैं, उसकी इंफॉर्मेशन देते हैं. जितनी मिसाइल्स, रॉकेट्स, ये सारे जो कम्युनिकेशंस होते हैं, इनको हम दूर भेजते हैं, कहाँ टारगेट करना, क्या हिट करना, कैसे होता है, ये सारा सिस्टम माइक्रोवेव से होता है. जो सेटेलाइट कम्युनिकेशंस है, आपके घर में जो DTS लगा हुआ है, जिसको आप केबल कनेक्शंस यूज़ करते हैं, वो सारा
सब कुछ माइक्रोवेव पे डिपेंडेंट है। और तो और अस्पतालों में बीमार हो जाते हैं कुछ लोग, तो जो ट्यूमर हो जाता है कहीं बॉडी में, कहीं माइंड में, कहीं किधर, उसको निकालने के लिए हम माइक्रोवेव काम में लेते हैं। घरों में भी, किचन में छोटा सा डिब्बा चौकोर माइक्रोवेव ऑन रखा रहता है खाने को गर्म करने के लिए, कुछ बेकरीज को प्रोडक्ट प्रोड्यूस करने के लिए, बनाने के लिए। तो ये सारी चीज़ें सब जगह माइक्रोवेव काम आती है, यानी इट इज़ मल्टी डायमेंशनल इलेक्ट्रॉनिक्स। इसलिए हमें इसको बड़े मज़े से, आसानी से पढ़ना है। तो देखिए क्या क्या होते हैं माइक्रोवेव के उपयोग, एडवांटेज ऑफ द माइक्रोवेव ओवर द लो फ्रिक्वेंसीज, कि जो लो फ्रिक्वेंसीज डिवाइसेज उसकी तुलना में हम इसका उपयोग क्या हो सकता है, क्या क्या फायदे हैं इसके। व्हेन इट कम्स टू द कम्युनिकेशन रिलेटेड एप्लीकेशंस, माइक्रोवेव फ्रिक्वेंसीज हैज द डिस्टिंक्ट एडवांटेज ओवर द लो फ्रिक्वेंसीज बैंड। क्या क्या है देखते हैं। पहला, इंक्रीज बैंडविड्थ, कि यहाँ पर क्योंकि इसकी जो बैंडविड्थ है, जैसे हमने पहले डिस्कस किया है, 1 GHz टू 300 GHz, बहुत बड़ा ब्रॉडबैंड है एक तरह से, इतना बड़ा बैंड है इसका, इसको आराम से हम बहुत सारी सूचनाओं को ट्रांसमिशन कर सकते हैं। सो देर इज हैव द मोर रूम फॉर द इंफॉर्मेशन दैट बी कम्युनिकेटेड फ्रॉम वन पॉइंट टू अनदर पॉइंट यूजिंग द माइक्रोवेव। वी कैन ट्रांसमिट और लार्ज अमाउंट ऑफ द इंफॉर्मेशन फ्रॉम वन टू द अदर प्लेस। सेकेंड, दैट इज इम्प्रूव्ड डायरेक्टिविटी ऑफ द एंटीना। एंटीना क्या है? एंटीना इज द डिवाइस, इसको पढ़ेंगे बड़ा अच्छे से आगे। एंटीना इज द डिवाइस बाई विच वी कैन ट्रांसमिट और द रिसीव द सिग्नल, कि हम यदि कोई सिग्नल को हम ट्रांसमिट करना चाहते हैं उसको हम एंटीना कहते हैं। और यदि हमारे घर में जो पहले पुराना एंटीना लगता है, DTH एंटीना है, उस सिग्नल को रिसीव करते हैं, तो इसका मतलब हुआ कि एक ऐसा उपकरण जिसको हम सिग्नल ट्रांसमिशन करने में और रिसीव करने में काम लेते हैं, उसको हम एंटीना कहते हैं। ये तारागढ़ पे लगा रखा है, आपने देखा होगा, बड़ा सा एक रोड सी लगी रहती है, दूर से देखने पे, पास से देखें तो बहुत बड़ा एक टावर लगा रहता है। दैट इज द ट्रांसमिटर एंटीना फॉर द दूरदर्शन। इन द ऑल टाइम्स इट इज़ यूज, नाउ इट इज ऑल्सो यूज। घरों में जो छोटे छोटे एंटीना होते थे, आजकल DTH होता है, सो वो सब एंटीना रिसीविंग एंटीना है। यहाँ क्या है कि यह जो इम्प्रूव डायरेक्टिविटी ऑफ द एंटीना, इसका मतलब ये हुआ कि यह एक एंटीना एक लेंस की तरह काम करता है। जो ऑप्टिकल लेंस है, क्या करता है, वो फोकस करता है किसको, जो लाइट आती है पैरेलल लाइट, उसको फोकस कर देता है। जो इसी तरह से जो हमारा एंटीना होता है, उसमें जो बाहर से सिग्नल आ रहे हैं, जो माइक्रोवेव आ रहे हैं, उनको ये फोकस करके एक पर्टिकुलर पॉइंट्स पे, आपने देखा होगा DTS में एक छोटी सी पॉइंटर लगा रखा होता है ऊपर, एक डिस्क लगी रहती है, उसके ऊपर पॉइंट होता है, तो वहाँ से जो सिग्नल आते हैं वो DTS में कलेक्ट होते हैं, वहाँ से फोकस करके उस पर्टिकुलर पॉइंट पे कलेक्ट हो जाते हैं। सो दिस इज बाई यूजिंग द माइक्रोवेव वी हैव इम्प्रूव्ड द डायरेक्टिविटी ऑफ द एंटीना। नेक्स्ट, रिड्यूस्ड फेडिंग इफेक्ट एंड द हायर रिलायबिलिटी। ये फेडिंग इफेक्ट क्या है, इसको कम कैसे करती है माइक्रोवेव? तो देखें कि कई सारे ऑब्स्टिकल होते हैं, जैसे मान लो एक जगह से दूसरी जगह कम्युनिकेट करना है, एक सिटी से दूसरी जगह सिग्नल कम्युनिकेट करना है, तो बहुत सारी चीज़ें आती हैं बीच में, ऑब्स्टिकल है। कुछ बिल्डिंग्स हो गई, कुछ माउंटेन्स हो गए, कुछ पेड़ पौधे भी हो गए, और भी कई सारे ऑब्स्टिकल्स हो सकते हैं। तो इसके कारण जो सिग्नल है वो फेड हो जाता है। फेड जैसे हम कहते हैं ना कि कलर फेड हो गया, इमेज फेड हो गई, इसी तरह से हम कह सकते हैं कि हमारा सिग्नल भी फेड हो सकता है, उसकी जो रेंज है, जो क्वालिटी है, वो डाउन हो सकती है। द इफेक्ट इन विच द रिसीव्ड सिग्नल स्ट्रेंथ इज रिड्यूस्ड ड्यू टू द एटमोस्फेरिक इफेक्ट लाइक द रेन, विंड एंड दैट इज द ग्राउंड और रिफ्लेक्शन एंड अदर ऑब्स्टेकल, की जो पृथ्वी के रिंग के जो रिफ्लेक्शन के कारण जो सिग्नल वीक हो जाते हैं, कहते हैं उसको कम करने का काम ये माइक्रोवेव करता है। मीन्स यदि माइक्रोवेव ट्रांसमिशन करते हैं तो जो फेडिंग इफेक्ट है वो कम हो जाता है, इसलिए इसकी रिलायबिलिटी बढ़ जाती है, कि आसानी से जो सिग्नल ट्रांसमिट किया वही को वही आपको रिसीव मिलेगा मिलेगा। फोर्थ एप्लीकेशंस, इसकी जो करेक्टरिस्टिक्स है वो लो अटेन्यूएशन है। अटेन्यूएशन मतलब जो कैन से सिग्नल इज डिस्ट्रॉयड, दैट सिग्नल इज कंज्यूम्ड, दैट इज लॉस्ट, तो वो कहते हैं इसमें लो अटेन्यूएशन है फॉर द बोथ आइनोस्फेरिक एज वेल एज द अर्थ एटमोसफियर, कि यदि हम इस सिग्नल को
आइनोस्फेयर से यदि रिफ्लेक्ट करवाना चाहते हैं वहाँ पर भी, और जो अर्थ की एटमोसफेयर है उसे भी रिफ्लेक्ट करवाएं, तो माइक्रोवेव की ब्रॉडबैंड होने के कारण यह है लो अटेंडेशन होता है। एंड लास्ट लो पावर रिक्वायरमेंट, कि इसको जो ट्रांसमिशन है इसके जनरेशन के लिए पावर की जो रिक्वायरमेंट है वो कम होती है कंपेरेटिवली इन प्लेस ऑफ दी लोअर फ्रिक्वेंसी डिवाइसेस। सो दीज आर द एडवांटेज ऑफ द माइक्रोवेव इन विथ रेस्पेक्ट टू ऑफ द लो फ्रिक्वेंसीज रेंज। नाउ द इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स दैट इज एप्लीकेशन ऑफ द माइक्रोवेव। माइक्रोवेव है द हाई फ्रिक्वेंसी रेंज एंड द लो वेवलेंथ, हेंस इट हैव द मेनी एप्लीकेशंस इन द वेरियस फील्ड। क्योंकि इसका जो बैंड है वो बहुत ज़्यादा है, इसलिए ये बहुत ज़्यादा जगह काम आती है। हमने कुछ क्लासीफाई करने की कोशिश की है, देखिए क्या है। नंबर वन दैट इज़ यूज इन द कम्युनिकेशंस, दूसरा ये रेडार्स में, तीसरा ये इंडस्ट्रियल एंड द बायोमेडिकल में, एंड नंबर वन फोर्थ दैट इज द हीटिंग इफेक्ट, जिसकी मेन पार्ट है, मेन यूज़ करते हैं घरों में भी, वो हीटिंग इफेक्ट इसका उपयोग कर सकते हैं। कम्युनिकेशन में टेरेस्ट्रियल हो सकता है, सेटेलाइट हो सकता है। सेटेलाइट मीन्स आप यहाँ से अपने सिग्नल को सेटेलाइट में ट्रांसमिट करेंगे, वहाँ से वापस आएगा, जो हमने शुरू में जो फिगर समझाया था फर्स्ट पेज पे। टेरेस्ट्रियल मतलब ये है कि जो लोकल, जैसे अपने हैं जो अपने मोबाइल के टावर लगा रखे होते हैं वहाँ से जो इसको हम टेरेस्ट्रियल कह सकते हैं। रेडार में आपकी मिलिट्री हो सकता है, सिविलियंस हो सकता है, दोनों तरह के रेडार हो सकते हैं। जैसे मैंने पहले भी बताया था, मिलिट्री में ये काम आता है नेविगेशन के लिए, सर्वेलेंस के लिए, गाइडेंस ऑफ द वेपन्स के लिए, इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर के लिए भी काम आता है। सिविलियंस में ये एयर ट्रैफिक कंट्रोल के लिए, जो एयरपोर्ट मैंने बताया था, एयरक्राफ्ट नेविगेशन के लिए हो सकता है, स्पेस व्हीकल्स के लिए हो सकता है, दैट इज़ लॉ इन्फॉर्मेशमेंट के लिए हो सकता है, शिप सेफ्टी के लिए हो सकता है, रिमोट सेंसिंग के लिए हो सकता है। अपने यहाँ MDS यूनिवर्सिटी में रिमोट सेंसिंग का एक अलग से डिपार्टमेंट चलता है, वो रिलेटेड विद द रडार है। नेक्स्ट इंडस्ट्रियल एंड बायोमेडिकल्स में हम प्रोसेसिंग में काम ले सकते हैं, प्रोसेस कंट्रोल कैसे होगा उसको ड्राइंग में काम ले सकते हैं, कर्विंग में काम ले सकते हैं, वेस्ट ट्रीटमेंट में काम ले सकते हैं इसको, ट्रीटमेंट ऑफ द ट्यूमर्स है, मॉनिटरिंग है, इमेजिंग है, माइनिंग है, कई सारे फील्ड्स है जिसमें हम इस माइक्रोवेव को काम ले सकते हैं। और इसका जो हीटिंग फैक्टर उसको उपयोग ले सकते हैं, इंडस्ट्री ले सकते हैं, हमारे पास में हाउस होल्ड जो घरों में ओवन होती है उसका उपयोग ले सकते हैं इसमें। सो दैट इज़ ए ब्रॉड स्पेक्ट्रम वेयर वी आर यूजिंग द माइक्रोवेव। नाउ वी कैन डिस्कस ईच एंड एवरी एप्लीकेशंस इन ब्रीफ, दैट इज़ फर्स्ट कम्युनिकेशन रिलेटेड एप्लीकेशंस। सेटेलाइट कम्युनिकेशंस की बात करें, जिसे हमने फिगर से पहले समझाया था कि एक सोर्स होता है जिसको हम अपलिंक स्टेशन कहते हैं, उससे जो हमारा जो सिग्नल है वो अपलिंक होता है टू द सेटेलाइट। वहाँ पर ट्रांसपोर्टर होता है, वहाँ पर इसमें रिसीवर ट्रांसमीटर ट्रांसमीटर लगे रहते हैं, वह सिग्नल को एम्पलीफाई करता है, उसको रेक्टिफाई करता है, मतलब कुछ कम्युनिकेशन में यदि फेडिंग हो गया तो, और फिर अगेन इसको ट्रांसमिट कर देता है ग्राउंड पे, जिसको हम डाउनलिंक स्टेशन भी कहते हैं। तो सेटेलाइट कम्युनिकेशन सिस्टम, द सिग्नल क्या क्या है, इसके स्टेप्स हो सकते हैं, इसको आराम से बाद में डिस्कस करेंगे अच्छे से, आज हम केवल इसका इंट्रोडक्शन ले रहे हैं। द सिग्नल इज ट्रांसमिटेड एट द माइक्रोवेव फ्रिक्वेंसी थ्रू ए हाईली डायरेक्शनल एंटीना फ्रॉम द ग्राउंड टू सेटेलाइट। जैसे पहले हमने बताया कि ग्राउंड से सेटेलाइट को भेजते हैं, पहला काम। दूसरा विच रिसीव द सिग्नल थ्रू ऑन द ब्रॉड एंटीना। सेटेलाइट क्या करता है, सिग्नल को रिसीव करता है, इट्स शिफ्ट फ्रिक्वेंसी, थोड़ी फ्रिक्वेंसी बदलता है क्योंकि इसको डाउनलिंक भी करना होता है। एम्पलीफाई, जो सिग्नल कमज़ोर होगा उसको एम्पलीफाई करता है। देन दिस मॉडिफाइड, तीसरा जो होता है कि जो मॉडिफाइड सिग्नल हो गया, एम्पलीफाइड हो गया, सिग्नल इज अगेन ट्रांसमिट टू द अर्थ एट द डाउनलिंक फ्रिक्वेंसी। वो हमें जो डाउनलिंक फ्रिक्वेंसी है वहाँ पे इसको डाल के हमें मिल जाता है। सेटेलाइट्स आर यूज टू हैंडल द लॉन्ग डिस्टेंस टेलीफोन ट्रैफिक, DTH, ETC, बहुत सारे काम आते हैं। आपने देखे होंगे घरों में अधिकतर हमारे जो DTH एंटीना होते हैं वो लगभग पूरा उत्तर पूर्व या पूर्व की तरफ डायरेक्टेड होते हैं। ऐसा क्यों, कभी आपने सोचा है? क्योंकि जितने भी जो
कम्युनिकेशन सेटेलाइट है, उनका जो डाउनलिंक ट्रांसमीटर है ऊपर जो लगा रखा है, उन्होंने उसकी डायरेक्शन इस तरफ डाल रखी है ताकि उसको हमारा एंटीना गेन कर सके इजीली। यदि हमारे डायरेक्शन हम चेंज करते हैं, जो डीटीएच लगाने आते हैं, हालांकि उनको ज़्यादा आइडिया नहीं होता, वो सिग्नल चेक करके कर लेते हैं, पर यह है कि उनका एक पर्टिकुलर डायरेक्शंस होती है उस सेटेलाइट की, वो सेटेलाइट कितने पर्टिकुलर एंगल्स पे डिसाइडेड है उनका ट्रांसमीटर, उसको देख के वो लगाते हैं। तो सारे घरों के जो एंटीनाज होते हैं, डीटीएच एंटीना, वो पर्टिकुलर डायरेक्शंस में हैं। बहुत पहले, आज के 20-30 साल पहले, जब ये सब डीटीएच नहीं था, दैट टाइम ओनली द दूरदर्शन वॉज देयर, तो जो घरों में एंटीना होते थे, आपने देखा होगा कई बार कि जो एंटीना होते थे उनको सेट किया जाता था पर्टिकुलर डायरेक्शंस में टुवर्ड्स दी जो टावर होता है, दूरदर्शन का टावर, उसकी तरफ। मीन्स उनको देखने के लिए लाइन ऑफ साइट चाहिए, देन दैट इज विद द डायरेक्शन ऑफ दिस वन। सो देर इज द मैनी मेथड्स फॉर द कम्युनिकेशंस। नेक्स्ट जो आजकल लेटेस्ट सबकी जरूरत बन गई है, दैट इज मोबाइल कम्युनिकेशन। कभी सोचा है कि मोबाइल कम्युनिकेशन कैसे होता है? तो आइए देखते हैं। इन मोबाइल कम्युनिकेशन माइक्रोवेव इज यूज। तो मोबाइल बेस स्टेशंस आर कनेक्टेड टू मोबाइल स्विचिंग सेंटर, इसे जिसको हम कहते हैं ना, टावर नहीं आ रहा हमें, नेटवर्क नहीं आ रहा है। वट इज़ दैट? मीन्स उसकी हमें जो सिग्नल है वो कमज़ोर है। क्यों कमज़ोर है? क्योंकि या तो हम दूर है या उससे जो रेंज में नहीं है उसमें। तो हम क्या करते हैं, जो सिग्नल है हमारा, जिसको मोबाइल बेस स्टेशन कहते हैं, आर कनेक्टेड टू द मोबाइल स्विचिंग सेंटर। वहाँ अंदर एक स्विचिंग सेंटर होता है, बहुत बड़ा स्विचिंग सेंटर होता है, जिसको हम टेलीफोन एक्सचेंज भी कह सकते हैं। वो चेंज करता है कि कौन से नंबर का किधर मोबाइल किसको किधर ट्रांसमिट करना है, वो सब कुछ वो डिसाइड करता है। उसके ऊपर जो टावर होता है उसको मोबाइल बेस स्टेशन कहते हैं, विच इज़ कनेक्टेड विद द पब्लिक स्विचिंग टेलीफोन नेटवर्क PSTN, के जो हमारे दुनिया की जो जनता है उसके साथ पब्लिक स्विचिंग टेलीफोन सिस्टम से जुड़ा रहता है, टू प्रोवाइड द कनेक्टिविटी टू द ऑल सब्सक्राइबर। मीन्स जैसे हमें, लेट अस सपोज योर फ्रेंड इज़ इन द दिल्ली, आप उससे बात करना चाहते हैं, कैसे होगा? आप अपने मोबाइल से जो सिग्नल जनरेट किए वो ट्रांसमिट होते हैं आपके मोबाइल से नियर बाई टावर में, इसको मोबाइल बेस स्टेशन कहते हैं, बाई यूजिंग MW माइक्रोवेव। वहाँ पे जो स्विचिंग सिस्टम होता है, मोबाइल स्विचिंग सिस्टम, वो इसको एनालिसिस करता है कि ये कहाँ ट्रांसमिट होना है इसको, फिर वो उसको कन्वर्ट करता है इलेक्ट्रिकल, सॉरी दैट इज़ दी ऑप्टिकल सिग्नल में। आगे पढ़ेंगे अपने, OFC पढ़ा था हमने, तो वो सिग्नल यहाँ से अजमेर से ट्रांसमिट करता है दिल्ली में, कि दैट इज़ पर्टिकुलर डिफरेंट स्विचिंग सिस्टम आर देयर, इट विल बी डिसाइड, इट विल बी स्विच ओवर टू द पर्टिकुलर स्टेशंस, इट विल बी इन लोकल, इट विल बी इन द पर्टिकुलर मेट्रो, इट पर्टिकुलर फेयर, दैट इज़ डिसाइडेड बाय द स्विचिंग सिस्टम। वो अभी जो आपके जो नंबर्स लगे रहते हैं उनके नंबर से डिसाइड होता है कि वो कहाँ जाना है, किसको कम्युनिकेट होना है। देन द सिग्नल इज ट्रांसमिटेड फ्रॉम द वन स्टेशन टू द अदर स्टेशन बाई यूजिंग द ऑप्टिकल केबल, बिकॉज द सिग्नल इज ट्रांसमिटेड इन फॉर्म ऑफ द लाइट, 3×10⁸ मीटर/सेकेंड की स्पीड से वो अजमेर से दिल्ली ट्रांसमिट हुआ। देन दैट पर्टिकुलर सिग्नल इज रिसीव्ड बाय द अगेन द मोबाइल बेस स्टेशन, जहाँ पे सिग्नल को ट्रांसमिट होना है, वहाँ पे वो इसको स्विचिंग करके, इसको एम्पलीफाई करके, दैट गिव्स द पर्टिकुलर टावर, इसको हम बेस स्टेशन कह सकते हैं, वहाँ से वो अपने जो आपका फ्रेंड है उसके पास वो कम्युनिकेट पहुँचाता है। दिस इज ए सिस्टम विच द टेरिस्टल कम्युनिकेशन मोस्टली यूज इन द मोबाइल कम्युनिकेशन। नाउ नेक्स्ट, TV ब्रॉडकास्टिंग। माइक्रोवेव आर यूज इन द ब्रॉडकास्टिंग फॉर द TV एंड द फॉर स्टूडियो टू ट्रांसमीटर लिंक, कि जहाँ पे सिग्नल जनरेट होते हैं, जो पिक्चर बनते हैं, जहाँ पे जो सिग्नल जनरेट हुआ वहाँ से ही ट्रांसमीटर लिंक तक जाता है। नाउ इट इज इन रिमोट फील्ड्स प्रोडक्शन वैन इक्विपर्ट्स। आपने देखा होगा जब आप कमेंट्री सुनते हैं, कमेंट्री देखते हैं, लाइव देखते हैं, गेम्स देखते हैं, स्टोरीज, न्यूज़, सिविक मीटिंग देखते हैं, इवेंट्स देखते हैं, तो कैसे होता है आपने देखा कभी? वहाँ पे एक वैन होती है, उसके ऊपर वो एंटीना लगा रहता है, जो सिग्नल
जनरेट हुआ अंदर कैमरे के द्वारा स्टूडियो में, उस सिग्नल को उस वेन में लगे उस ट्रांसमीटर एंटीना के द्वारा उसको अपलिंक किया जाता है सेटेलाइट में। सेटेलाइट इसको रिसीव करता है, एम्पलीफाई करता है, जैसे हमने पहले डिस्कस किया, एंड दैट विज ट्रांसमिट अगेन टू दी द डिफरेंट ऑब्जर्वर, जो सब्सक्राइबर है उनके, व्यूअर्स है उनको भेज देता है, वेरी इजी वे। सो दैट इज़ यूज इन द टीवी ब्रॉडकास्टिंग, तभी तो आप लाइव देख सकते हैं इमेज। नेक्स्ट रडार सिस्टम। रडार इज, इसको हम बहुत डिटेल से डिस्कस करेंगे यूनिट थर्ड में, क्या है ये। रडार इज एन इलेक्ट्रॉनिक मेथड्स ऑफ डिटेक्टिंग द प्रेजेंस ऑफ एन ऑब्स्टेकल और ऑब्जेक्ट इन द रेंज, कि आपकी रेंज में, एक पर्टिकुलर रेंज में यदि कोई ऑब्जेक्ट आ गया, ऑब्स्टेकल आ गया, तो उसको कैसे डिटेक्ट करेगा, कितनी दूर है, क्या स्पीड है, सब कुछ कैलकुलेट करके देता है। द ऑपरेशंस ऑफ द रडार इज बेस्ड ऑन द मेजरमेंट ऑफ द टाइम टेकन बाय द पल्स ट्रांसमिटेड फ्रॉम द एंटीना टू द ऑब्जेक्ट एंड रिफ्लेक्टेड बैक बाय द ऑब्जेक्ट टू द एंटीना। इट इज मोस्टली वी आर यूजिंग द डॉपलर इफेक्ट। 11th क्लास में आपने पढ़ा होगा कि हम सिग्नल को भेजते हैं, ऑब्स्टेकल से टकरा के वापस आता है। हमारी जो सिग्नल भेजा, यदि वो लाइट सिग्नल है, माइक्रोवेव सिग्नल है, कौन सा है, तो इसकी स्पीड हमें पता रहता है, कितना समय लिया आने और जाने में, हमने टाइम इंटरवल कैलकुलेट कर लिया, उससे हम उसकी डिस्टेंस कैलकुलेट कर लेते हैं कि जो जाने और आने में जो समय लगा, उसको समय को दूरी से यदि डिवाइड कर देते हैं तो हम कैलकुलेट कर सकते हैं उसकी स्पीड कितनी है, या वेलोसिटी से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें डिस्टेंस मिल सकती है कि कितनी दूर हमारा जो ऑब्स्टेकल है हमारे रडार से है। स्मॉल एंटीना साइज एंड द प्रॉपर्टी ऑफ द रिफ्लेक्शन ऑफ द माइक्रोवेव फ्रॉम द मेटलिक सरफेस मेक एट द प्रैक्टिकल टू यूज रडार, कि जो हमारा सिग्नल है वो माइक्रोवेव उस मेटल जो ऑब्स्टेकल था, मेटलिक ऑब्स्टेकल, उस पर टकराता है, वहाँ से लोड किया जाता है, रिफ्लेक्शन होता है और हमें डिटेक्ट देता है। आपने कुछ दिन पहले, 2-3 दिन पहले एक पेपर में पढ़ा होगा कि जोधपुर IIT के स्टूडेंट्स और डिफेंस के कुछ साथी थे, उन्होंने मिलके एक नया आविष्कार किया है टू अवॉइड दिस रडार, कि हमारे जो वेपन्स है, जो उपकरण है, उसको बचाने का तरीका है कि उन्होंने जो रस्टिंग होती है, जंग लगी रहती है, उस जंग को कलेक्ट करके उस बॉडी, मेटलिक बॉडी के चारों तरफ लगा दिया, उस डिवाइस के चारों तरफ लगा दिया, तो वो जो माइक्रोवेव है उसको वो जंग एब्जॉर्व कर लेता है और वो वापस डिटेक्ट नहीं होता, रिफ्लेक्टेड नहीं करता, तो हम उस ऑब्स्टेकल को डिटेक्ट नहीं कर सकते। सो दिस इज़ ए वेरी इंपॉर्टेंट इन्वेंशन फॉर द डिफेंस सिस्टम। ओके, थैंक्स, दिस इज़ फॉर टुडे सब्सक्राइब।